oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life. हाय गाइस, I'm जुगांतर दास एंड वेलकम टू माय चैनल गीकी जुगांतर। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं इस मार्वो K632 कीबोर्ड का। सो एक गेमिंग कीबोर्ड है एंड मैकेनिकल कीबोर्ड है। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड। और जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने खोलना स्टार्ट कर दिया है, तो मैं फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ ताकि आपका समय बच जाए। तो चलिए देखते हैं क्या है इसके अंदर। तो इसके अंदर आप देख सकते हैं बबल रैप है, तो हम इस बबल रैप को काटेंगे। ठीक है, तो पैकेजिंग बहुत अच्छी दी गई है स्नैपडील की तरफ से, तो थैंक्स फॉर डैट। एंड चलिए देखते हैं अंदर कीबोर्ड कैसा दिखता है और कैसा चलाने में मिलता है हमें। तो ठीक है, हमने अनपैक कर दिया। तो इस बॉक्स को हम खोलेंगे इस बार। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप फीचर्स पॉज करके देख सकते हैं, मैं नहीं बताने वाला हूँ। और K632 यहाँ पे ब्रांडिंग दी गई है, गेमिंग डिज़ाइन, शॉक प्रूफ डिज़ाइन, मल्टी कलर लाइट, ये है स्पेसिफिकेशंस K632। सो खोलते हैं इसे, सील को ब्रेक करते हैं, उसके बाद इस बॉक्स को ओपन करते हैं। तो इसके ऊपर भी आपको एक फोम दिख रहा है, तो ये प्रोटेक्शन के लिए दिया गया है। और ये मैनुअल, इसे छोड़ देते हैं हम। और यहाँ पे है कीबोर्ड। तो कीबोर्ड दिखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा स्पेयर स्क्रू मिल रहा है, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और चलिए इसके साउंड देख लेते हैं एक बार। तो जैसा कि आपने साउंड देख लिया और एक स्विच दिखा देते हैं। तो यहाँ पे आपको मैकेनिकल स्विचेस मिल रहा है जिसमें हाफ मेम्ब्रेन है, तो आप कह सकते हैं 50% मैकेनिकल है ये। तो बहुत अच्छा टाइपिंग एक्सपीरियंस मिलेगा आपको। फुल्ली मैकेनिकल तो नहीं है पर 50% मैकेनिकल है, तो बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस है। तो अगर आपने यूज़ नहीं किया है कभी भी, इसके साथ आप जा सकते हैं क्योंकि बहुत अच्छे है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टाइपिंग स्पीड जो है बहुत इंक्रीज़ हो जाएगा आपका। और नीचे की तरफ देखा जाए तो ये एल्यूमिनियम बॉडी है और इस तरफ दो नॉब्स दिए गए हैं ताकि आप हाइट एक्सटेंड कर सके। और यहाँ पे जो रबर पैडिंग दी गई है, तो बहुत ही अच्छा डिज़ाइन दिखने में है। और ये एल्यूमिनियम बिल्ड का है पीछे की तरफ, और यहाँ पे ब्रांडिंग दी गई है। तो चलिए इसे एक बार हम ऑन करके देख लेते हैं इसकी बैकलाइट कैसी है। तो चलिए, तो यहाँ पे बैकलाइट ऑन हो गई है और यहाँ पे 3 फेस कलर है, तो आप 3 कलर चला सकते हैं जिसमें आपको 3 कलर का ट्रांजिशन मिल जाएगा। तो बहुत ही अच्छा फीचर जो है इस कीबोर्ड में दिया गया है, अंदर 1200 रुपीज़। तो बहुत ही अच्छा है। तो इस वीडियो के लिए मैं इतना ही कहूँगा क्योंकि ये सिर्फ एक अनबॉक्सिंग वीडियो है। अगर आपको रिव्यू देखना है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, यहाँ पे आपको रिव्यू भी जल्द से जल्द मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। तो दैट्स फॉर इट। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। पीस आउट।